दोस्तों ये हॉस्पिटल में एडमिट था ये व्यक्ति, तो इसके साथ कोई भी नहीं आया, ना कोई दोस्त आया ना रिश्तेदार आया। तो इसका वफादार डॉग था जिसने पूरा साथ दिया इसका। देख सकते हो इसी के साथ साथ चलता था भाई साहब, पूरी वफादारी निभाता था। और देखो इसी के साथ भाई साहब बैठ भी जाता था देखभाल करने के लिए कि मालिक को कैसा तबीयत है। और देखो इसी के साथ बैठ के खाना भी खाता था, और मालिक देता तभी कुछ खाता था। देखो आराम से बैठ के खाता था, मस्त आराम से साथ देता था पूरा, और वहीं लेट भी जाता था आराम से। देखो भाई साहब पूरी वफादारी निभाई है ईमानदारी से, मालिक का पूरा साथ देता है। और जैसे ही भाई साहब मालिक जो ठीक हुआ ना, तो मालिक के साथ साथ ये भी चल पड़ा घर के लिए।